सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं कलाचांद उस्ताद आज बात करेंगे आप लोगों के साथ। बात करेंगे सर्दी खांसी जुकाम और वायरस जैसे सर्दी खांसी जुकाम से बचने के लिए आप लोगों को दवा देंगे। ठीक है, तो दवा देंगे। दवा एकदम आयुर्वेद दवा है जो आपको खुद घर में बना के आपको पीना होगा और हम सिर्फ बता देंगे, आप पीजिए ज़रूर। आपका तबीयत अच्छा होगा, सर्दी खांसी से दूर रहिएगा। सर दर्द और वायरस जैसे बीमारी से आपको बहुत हद तक दूर रखेगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरा वायरस आपको पकड़ेगा नहीं या होगा नहीं, ये नहीं कहूँगा। वायरस जैसे बीमारी से आपको, छोटा मोटा वायरस जैसे बीमारी से आपको बहुत हद तक आपको दूर रखेगा। ठीक है, तो मेरा इस चैनल का नाम है ATV स्पेशल बायोलॉजिस्ट। अगर इसे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में मैं जादू विद्या से रिलेटिव बहुत सारा विद्या देता हूँ, बहुत सारा ज्ञान देता हूँ जिसे आप बच सकते हैं। या आपका दुश्मन है जो आपको किसी भी तरह का काला जादू करके आपको परेशान कर रहा है या आपको कमज़ोर कर रहा है, उसे आप काट सकते हैं और उसे मुँह तोड़ जवाब आप दे सकते हैं इस चैनल के ज़रिए, क्योंकि मैं इसे सिखाता हूँ। ठीक है, इसे सब्सक्राइब शेयर कीजिए। मैं इस चैनल में और भी बहुत कुछ दवा और बहुत सारा चीज़ आपका मन को अगर ठीक करना है, यानी आपका मन का इच्छा को अगर पूरा करना है तो इस चैनल को देखिए, ज़रूर होगा, आपका सब कुछ ठीक होगा। ठीक है, तो आज मैं दवा जो दे रहा हूँ आज वो सर्दी खांसी छोटा मोटा वायरस जैसे बीमारी से आप बच सकिएगा। तो आपको करना क्या होगा, जो गोल मरीज होता है वो आपको लेना है 5 पीस। 3 पीस लेना है लौंग, स्किन में दे दिया जाएगा गोल मरीज की और लौंग की। ठीक है, और ओरिजिनल चाहिए आपको मधुमक्खी का मधु यानी हनी, ओरिजिनल चाहिए। ठीक है, ओरिजिनल होने से तभी ये काम होगा। ये 3 चीज़ आपको लेना होगा। गोल मरीच को आप पहले उसे किसी भी चीज़ से तोड़ के उसे डास बना लीजिए, गुड़ा बना लीजिए। और लौंग को भी, लौंग का ऊपर जो फूल रहता है वो फूल रहना चाहिए। ठीक है, तो आप लीजिए। लेने के बाद एक साथ पीसिए। पीस के एक साइज का, चाय चम्मच का जो साइज होता है उससे थोड़ा बड़ा साइज का 1 चम्मच हनी यानी मधुमक्खी का मधु आप लीजिए। और ये जाड़ा जो है, ठंडा का मौसम जो है, इसमें सर्दी खांसी बुखार होता है। आप रोज़ सुबह इससे पीजिए, 11 दिन आप ऐसे पीजिए। देखिए, अगर आपको सर्दी खांसी नहीं है, किसी भी तरह का बीमारी नहीं है, आप पी के रखिए। ये आपका शरीर में एक प्रोटेक्शन देगा, सर्दी खांसी वायरस जैसे बीमारी से आने के लिए बचाएगा आपको ये। अगर किसी को होता है सूखा खांसी सर्दी तो इसे दवा आप पीजिए। देखिए, आपको उम्र कितना हो, क्यों ना हो, 18 साल के ऊपर के हो तो आप पीजिए। अगर बच्चा है तो ये जो गोलकी है यानी गोल मरीज, ये तो वो पी नहीं सकेगा। बच्चा है, वो चीका है, वो रोएगा, तो उसे नहीं पिलाइए। बच्चे के लिए दूसरा चीज़ है, तुलसी का पत्ता से मैं बताऊंगा। ठीक है, तो आप ऐसे इसी तरह से पीजिए। आप 7 दिन 9 दिन ऐसे पीते जाइए। और ये कोई ख़राब चीज़ नहीं है। आप फट से डर जाते हैं, आप डरना नहीं है। ठीक है, आपको इसे पीना है। देखिए, आपका शरीर एकदम तंदुरुस्त और जवान रहेंगे। आप हर तरह से जवान आप रहेंगे। मधु और ये पीने से हर तरह से जवान रहेंगे आप। ठीक है, शरीर का जवानी से, खूबसूरत चेहरा, बहुत कुछ इस ऐसे पीजिए। वायरस तो रहेगा ही नहीं, आपका खूबसूरती भी अच्छा होगा और आपका जवन जो है वो भी अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। आप करके देखिए, मैं कह रहा हूँ, मैं गारंटी दे रहा हूँ, आप करके देखिए ना। देखिए, आपका कुछ ही दिन में आपका शरीर देखिए एकदम खिलने लगेगा, निखार लगने लगेगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में। मैं कलाचांद उस्ताद, धन्यवाद।